सभी आइडियल कोचिंग सेंटर के बच्चों को हमारी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि मैं अब प्रत्येक दिन 8:30 से 9:30 बजे तक 1 घंटे का मैं मैथ का लाइव क्लास लूँगा। आप सभी जहां भी हों, यह क्लास आप देखने का प्रयास करेंगे बहुत ही बेहतरीन तरीके से। और किसी भी एग्जाम का तैयारी हो, रेलवे हो, यूपीपी हो, एनटीपीसी हो, लोको पायलट सीबीटी 1 सीबीटी 2 हो, और किसी भी प्रकार का हो, आप एकदम देख सकते हैं। आपके लिए मैं पूरा जी जान से उसमें लगूंगा। एकादशी की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। एकादशी का आज पर्व है और कल से मैं जो है इस पारी का आगाज करूंगा नए तरीके से, नए सिरे से। आप सभी को मुझे सपोर्ट करने की आवश्यकता है, बस मुझे आपसे और ज़्यादा किसी चीज़ की उम्मीद नहीं है। थैंक यू सो मच।